भाई जी रोकिया। अरे अरे एक इमरजेंसी काम है, चलो यारो। ये काम है? अरे चलो यारो थे। काम तो बताओ। अरे सीधा चलो थे। अरे रोक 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 रोक। अरे बस भाई जी क्या है? अरे किले हम पागल नहीं है, हमारा दिमाग खराब है। अरे तो इजे क्या में रुकाई गाड़ी? हर इमरजेंसी काम पे लिबो करता। अरे तो कर तो आयो इमरजेंसी काम है। यूं बुड्ढो को इमरजेंसी काम हुआ के भाई जी? थे मेरे वो काम करा दियो, नहीं बड़ा बाजार में बेइज्जती होती मेरी। थे मेरे वो काम करायो, चलो अब अपा आइसक्रीम खा श्या फ्री तो हो गए। अरे तो खैर कोई नहीं आ, आइसक्रीम वास्ते टाइम काट ले शाम बैठो। हाँ चलो। अरे रोकली रोकली। आ जाओ तो भाई जी। अरे चलो। अरे भाई जी कौन कान रखे करोगे? काका नहीं गदिया 2 चॉकलेट आ रहा। अरे भाई जी थे मत दे पिस्सा बसा मत देशु पिस्सा। अरे यारो के आदमी हो भाई जी? जना कोई क्या नहीं मत देशु पिस्सा, जना आदमी को फर्ज बनाया एक बार कहना को मत देशु पिस्सा। अरे तो क्यों तो मत देशु पिस्सा? हाँ मम्मा देशी पिसा। ठीक है भाई जी, ले लिया पिस्सा, मैं खाऊंगा आइसक्रीम। हाँ भाई जी लाओ 50 रुपया। लायो भाई लग गया। आओ तो भाई जी बैठो। बैठो बैठो। अरे रुको भाई जी। क्यों हो? अब पेड़ी साफ है, थारी पेट और ये नाश पिसू। पेड़ी नाश करो ला, पेट साफ करो, मटल डो लाग रे। अरे भाई जी क्या करो? अरे मैं खाला नीचे पड़ी आइसक्रीम आ तो फिर ही टी शर्ट पर लगेड़ी है। अरे भाई जी खाना पहले ऊपर तो देख लेता। ऊपर के अरे भाई जी मूड क्यों खराब करो? बाहर थारो मूड बढ़िया कर दिया। थाने एक बात बताऊं, कल मैं एक गांव गयो, भी गांव को नाम बेरे थान क्यों? मन्ने कौन मेरो? अरे तो मनी कौन बेरो? जना बीजा एक टिंगर खड़ियो, मैं बिन पूछ्यो अरे भाई गांव को नाम है? जना वो कहो ई गांव में सगला का लंबा लंबा जींट है और ई गांव को नाम है बींट है। अरे भाई जी रुको तो आगे की तो सुनो, आगे और मजा सी। आगे गयो मैं जना, आगे एक ताऊ खड़ियो। अच्छा ताऊ का कहना ये एक बकरी। अच्छा जना मैं ताऊ ने कहा ताऊ तेरो नाम है? अच्छा ताऊ कहो अमर। इनमें के? अरे अमर बकरो। अरे को नाम है मेरे बकरा। अरे रुको तो सही, मतलब ताऊ बासी हाँ। बकरी खड़ी करना है। ताऊ का एक बकरी को नाम है रमेश। जी बताओ भाई जी, बकरी को नाम रमेश, ताऊ को नाम अमर बकरो। अरे वाह भाई जी, जोर को सुनो सुनो हाल तो और मजा सी। क्यों हो? जना मैं आगे गयो, अच्छा जना आगे एक भाई खड़ी। हाँ मतलब भाई ने पूछो भाई तेरो नाम है? जना बाकी के बेरा ये क्या क्यों? बाकी गांव में सगला टेका है फांप है, मेरो नाम है लांप है। अरे भाई जी लाप है बा मेले मिले दिखी लाप दिखी। हाँ मेरी तो बा लाप है दिखी का लास्ट में गांठ लगा बा लाप। अरे भाई जी वही कौन कहते गप टेक को। अरे गप तो नहीं, आगे तो सुना ले। के
मैं जका मोहल्ला में घूम रहे हो भी मोहल्ला को नाम बेरो है क्यों बेरो को नहीं मनी कोन बेरो पर मैं पूछो बिजाय टिंगन ना जना बोके कयो भाई जी विशेष जो नाम होता दे पेट बटन लग जाएगा सुन सुन कन्नी नाम तो सही बताशे तो यार जब मैं भी टिंगन ना पूछो मको भाई मोहल्ला को नाम है जना बो कयो ई गांव में कोई कन कोनी खुल्लार ई मोहल्ला को नाम है बड़कुल्ला अरे भाई जी रुको तो सही अरे तो मैं भी गांव में क्या में गयो था बेरो ये बेरो को नहीं लेटर देने गयो वो भी एक लुगाई ने भी लुगाई को के नाम हो बेरो इताने बेरो को नहीं अरे तो मन नहीं कोनी बेरो पण बी पर लिखेड़ो का ई गांव में है एक ही सुंदरी तो बी को नाम है उंदरी लुगाई को नाम उंदरी जो तुम्हारे छोरो को नाम पुका चिचुड़ो सी अरे भाई जी यारो एकदम सही बात है सही बताओ चिचुड़ो नाम हो भी को और घणाई टिंगरा टोपार सूंडियोर बूंडियोर लूंकड़ोर चुरनियार अरे भाई जी बहुत घना नाम है यारो अब थे ही बताओ आजकल सगला पढ़ा है इसका कोई नाम रखना होगे ये नाम तो बड़ा कोई जिसका पढ़ा लिखा नहीं हो नहीं अनपढ़ लोग बे रखा करे हाँ भाई जी सही कहते और क्या तो भाई जी गुआरपना की हद है सम है जो कोई नाम गाड़ी दिखे तो गाड़ी पार्टी दिखी तो पार्टी ये कोई नाम रखना का होगे अरे तो मैंने पूछ लेता मैं बताओ तो कोई सुंदर सुशील नाम रश्मि रागता सुशील रागता रमेश रागता सोना नाम घड़ा ही हुआ है पर नाम राक्षी पार्टी गाड़ी लाडी एकदम सही बात कही हो भाई जी तुम्हें रुपया तो पूरा 50 लगाया हो पर थारो मिल मजो आ गयो मस्त आदमी होते हैं मैं थारो मजो मिलना चाहूँ थोड़ा नाम तो बताओ अरे मेरू मिलनो है ओखो अरे घर बनायो चोखो क्योंकि नाम है मेरो बोखो मेरे प्रंशो ओ पतासे जहे बुल्ला उत्ते पोपी ला लिया तू लौंदी फिरे मस के हाँ हेलो एम्बुलेंस प्लॉट नंबर 12 पर एक जना गोली लागेड़ी पड़ी है उखाड़ लीजिए मेर प्रंशो अरे कोई बोखो नाम को जो है ये कितो सभ्य नाम है बढ़िया नाम है अब यही बताओ भाई जी ये तो नहीं है नहीं भी मना ये वास्ते पुरानिया लोग कया करता हा कि कई बार हंसी में खांसी हो जावे।